एक इंसान को बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम हो गया, उसकी आवाज़ बैठ गई। अब जो भी इंसान उसको फ़ोन करता उससे पूछता कि भाई तुम्हारी आवाज़ को क्या हुआ, तो वो बताता कि साहब ये हो गया मेरे साथ। तो हर आदमी उसको एक देसी नुस्खा बताता। पहले ने बताया कि पानी में चाय उबाल लो, दूसरे ने कहा कि चाय में पत्ती भी डाल लो, तीसरे ने कहा कि तुलसी की पत्ती डाल लो, चौथे ने कहा कि शहद डाल लो, पांचवें ने कहा कि दालचीनी डाल लो। अब हर नुस्खा जो बताता उसको कोई भी इंसान, वो अपनी वाइफ को बताता कि भाई ये बना दो। 2-3 बार तो उसने बेचारी ने बना के दिया। अब जब नुस्खों की क्वांटिटी 7-8 से ऊपर निकल गई तो शाम को बीवी एक फ्लास्क लेके आई और उसके सामने पटक दिया कि जितने नुस्खे सुबह से मैंने नोट किए हैं इसमें सब डाल दिए हैं, अब इससे ज़्यादा मैं नहीं बनाऊंगी। उस आदमी ने उस काढ़े को पिया, अब उसकी आवाज़ पूरी बंद हो गई। मैं भी ज़रा काढ़ा पी लूँ।